वालेकुम। आज मैंने एक फ्लिपकार्ट से एक पार्सल मंगवाया है, तो उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। मैंने ऑलमोस्ट यहाँ से इसको खोल लिया था चेक करने के लिए कि मैंने जो मंगवाया है वही है या कुछ और है। तो आइए सब देखते हैं क्या है इसके अंदर। ढेड़े ये ऑयल ब्रश करने के लिए, तो बहुत रिजनेबल मिला। कुछ 100 रुपीज़ के आसपास, 92 का था शायद। इस पे प्राइस नहीं दिख रहा है मुझे बॉक्स पे, मुझे याद भी नहीं है, बट मुझे इतना याद है कि ये 100 रुपीज़ के अंदर था। इस पे देखो एक इमोजी का स्टिकर लगा हुआ है, और इसके अंदर आप बस इसको वो नहीं है, इसको आप यहीं ऐसे यूज कर सकते हैं रखने के लिए शायद। नहीं तो फिर ऑयल हो जाएगा ना, जब आपका काम हो जाए तो आप इसको इस तरह यूज करें। इसकी ब्रश देखते हैं कितने दिन टिकेगा ये 100 रुपीज़ का। मेरे ख्याल से तो मैं ऐसे रखी अगर, तो ये मेरे से गिरना डेफिनेटली ज़रूर है। मैं कहीं भी रखे वो गिराऊंगी ज़रूर। और अगर मैंने इस तरह से इसको रखा तो भी मेरे ख्याल से ऑयल तो गिरना ही है, क्योंकि इसमें इधर से गैप आ रहा है। देखते हैं यूज करके क्या इसका रिजल्ट आता है। आप में से किसने किसने यूज किया है कमेंट में प्लीज बताइएगा, क्या ये मैंने मंगा के सही किया है या नहीं। चलिए जब तक के मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।